घर का डेली रूटीन में सिर्फ बाहर से साफ होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि घर की हर चीज़ अपनी जगह पर पड़ी हो तभी वो घर साफ और नीट एंड क्लीन दिखता है। सो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी अपनी प्रोडक्टिव मॉर्निंग रूटीन एज अ मॉम, और साथ में जी शेयर करूंगी एक ज़बरदस्त सा कहवा जो आजकल की खांसी और फ्लू के लिए बहुत ज़रूरी है। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड टुडेज व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज ही नाश्ते के बाद से मैंने सोचा था, समटाइम हम कभी कभी लेजी भी फील कर रहे होते हैं और समटाइम हम सुपर एक्टिव अपने आप को फील कर रहे होते हैं। और मुझे ऐसे लगता है जो मॉर्निंग के उठने के बाद ब्रेकफास्ट के बाद आपके जो 1 से 1.5 घंटा 2 घंटे होते हैं ना, वो आपके बहुत ज़्यादा होल डे के कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। अगर उस टाइम पे आप अपनी एनर्जी को यूज़ करते हैं और अपने तमाम कामों को जल्दी से निपटा लेते हैं ना, तो आपका पूरा दिन जो है ना वो काफ़ी अच्छा, रिलैक्स और कंफर्टेबल गुजरता है, जिसमें आप दिन का खाना भी आराम से खा सकते हैं, आप नमाज भी आराम से पढ़ सकते हैं, आप कुरान पाक की तिलावत भी आराम से कर सकते हैं। तो इसी तरह से आज मैंने सोचा था कि सुबह ना मैं अपनी मॉर्निंग को जो है ना वो प्रोडक्टिव बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं आ गई थी जी फादर इन लॉ के, और जैसा कि बच्चों को आपको पता है कि छुट्टियां हैं और उसकी वजह से ना हमें बहुत ज़्यादा ये वाली ऑप्शन मिल जाती है, हम घर के वो वाले काम जिनको हमने थोड़ा सा टाइम से ना पेंडिंग रखा होता है, और वी आर वेटिंग फॉर द वेकेशंस के बच्चों को वेकेशंस हो, हम थोड़ा सा रिलैक्स मोड से उन कामों को अंजाम दे सकें। आज मैंने ये डिसाइड किया था कि कमरे की क्लीनिंग करने के बाद ना मैंने आज जो है इनकी क्लोजेट जो है वो ऑर्गेनाइज करनी है। यहाँ पे जी सबसे पहले तो मैंने कमरे को सारा बेडशीट वगैरह सेट की और बेड बना दिया सबसे पहले। उसके बाद जितने भी यहाँ पे जो साइड टेबल्स है ना, बेसिकली वो मैंने रखे हुए हैं एलसीडी के नीचे एज अ जैसे कंसोल होता है ना, इस तरह, क्योंकि साइड पे ना बेड के साइड टेबल्स रखने की जगह नहीं है। जिस डायरेक्शन में हमने रखा हुआ है तो उसकी वजह से ना ये हमने टीवी के नीचे रखे हुए हैं। तो यहाँ पे भी ना कुछ मेडिसिन और कुछ ना कुछ मैं सामने इतना हैंडी रखती हूँ ताकि वो ईजिली जब भी मेरे फादर इन लॉ को चाहिए हो तो वो ईजिली यहाँ से ग्रैब कर सके। तो यहाँ पे मैंने वो सारा जो है ना क्लियर किया, डस्टिंग वगैरह की, और उसके बाद जो भी चीज़ें यहाँ पे प्लेस करनी थी सबसे पहले मैंने वो रख ली। ये वो तमाम चीज़ें मैं डेली रूटीन में ना जिनको करती ही रहती हूँ, और मेरा यही था कि जो डेली रूटीन का काम है ना पहले मैं वो सारा ख़त्म कर लूँ। उसके बाद मैंने जी क्लोजेट में से जो कुछ भी है, कपड़े वगैरह काफ़ी जो है ना मिसऑर्गेनाइज्ड हुए हुए थे, और इस वजह से इन सब कपड़ों को मैंने निकाला, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में वेदर का ये सर्दी काफ़ी एंड ऑफ द दिसंबर जाके आप समझ लें सही आई है। उससे पहले तो मौसम एकदम गर्म हो जाता था और जो गर्म कपड़े थे वो पहने नहीं जा रहे थे। तो इसकी वजह से ना जो गर्मियों के कपड़े थे वो भी यहीं पे पड़े हुए थे, और जो सर्दियों के कपड़े थे ना वो भी ऑलमोस्ट यहीं पे पड़े हुए थे। और अब ठंड बहुत ज़्यादा हो गई थी और ये ना मिक्स हो रहे थे कपड़े, तो इस वजह से मैंने सोचा कि आज इन सबको मैं पहले निकालूंगी और इनको प्रॉपर जो है ना तय करके, और उसके बाद मैं इनको दोबारा से यहाँ पे सेट करूँगी। और ये जी एक ढेर जो था ना सारा निकल आया था। अब अगर मैंने बेड सेट ना किया होता ना तो वो मुझे ज़्यादा चीज़ मैसी लग रही होती, इस वजह से पहले मैंने बेड इसीलिए सेट किया था। अच्छा, ये एक जाए नमाज है जिसके ऊपर जो आई थिंक कोई खाल वाला होता है वो लगी हुई थी, जो पुराने ज़माने में होता था कि खाल के ऊपर नमाज़ पढ़ते, तो वो इसके साथ अटैच्ड है। तो ये जाए नमाज जो है ना मैंने यहाँ पे कैबिनेट में ही रखी हुई है। तो उसके बाद जी सारे कपड़ों को मैंने अच्छे से फोल्ड कर लिया था। फोल्ड मैं इस तरह से करती हूँ कि मैं शर्ट को फोल्ड करती हूँ और जो शलवार है उसको मैं ना शर्ट के अंदर फोल्ड करती हूँ। और जब मैं ये फोल्ड कर रही होती हूँ तो मेरे फादर इन लॉ को जो एक चीज़ थोड़ी लगती है वो हमेशा मुझे कहते हैं, और मैं अब उस चीज़ का बहुत ख्याल रखती हूँ कि जो ज़ारबन वगैरह ना वो मैं अलग से निकाल लेती हूँ, सेपरेटली रख लेती हूँ। उससे ये होता है कि जब भी मुझे कपड़े आयरन के लिए भेजने होते हैं ना तो ईजी हो जाता है और टाइम सेविंग हो जाता है। उस टाइम मैं फ़ौरन उठा के साथ हैंगर लगा के दे देती हूँ और फिर से ना कपड़े आयरन करने के लिए मैं दे देती हूँ। यहाँ पे जितनी भी शॉल्स थी और उनको भी मैंने एक साइड पे पाइल अप कर लिया था। जो सर्दियों के कपड़े थे वो एक जगह पाइल अप किए थे और जो गर्मियों के थे वो मैंने एक जगह पे पाइल अप कर लिए थे। अगर यहाँ पे मैं बात करूँ ना तो लोग कहते हैं ना कि घर के काम करना आसान है, या कुछ लोग जो घर में बैठे होते हैं वो कहते हैं बाहर जॉब करना आसान। तो काम कोई भी आसान नहीं है, बस काम करने को जो है ना आप ईजी उसको अपने वे से बनाते हैं, अपने तरीके से बनाते हैं, अपनी अकल को इस्तेमाल करते हुए छोटे छोटे आइडियाज़ अपने माइंड से लेकर और छोटी छोटी चीज़ें हम करते हैं। तो बस जी यहाँ पे सारे कपड़े मेरे तय हो गए थे, और यहाँ पे ये चीज़ जैसे मैंने आपको पहले बताया ज़ारबन मैंने अलग निकाल लिए थे। और अब देखें जी यहाँ पे कुछ इस तरह सा, यहाँ पे ये जाए नमाज मैंने रख दी थी क्योंकि ये बहुत कम जो है ना यूज़ होती है। तो ये एक और जो कम्फर्टर था वो था, और उसके साथ 2 एक्स्ट्रा पिलोज थे तो उनको भी मैंने यहाँ पे रखा था, इनको भी मैंने उठा लिया था। इनको मैं उस वाले एरिया में रखूँगी जहाँ पे ये ज़्यादा जो है ना यूज़ होने वाला एरिया नहीं है, ताकि वो मेरा किसी तरह यूटिलाइज हो जाए। तो यहाँ पे कुछ कपड़े जी मैंने बैग्स में डाल के रख दिए थे। इट्स अप टू यू कि आप इतने एक्सपेंसिव ऑर्गेनाइजर लाएं या कुछ भी। तो मेरे पास फिलहाल शॉपर अवेलेबल थे तो उसके अंदर ना मैंने डाल के ना तो यहाँ पे रख लिया। तो उसके बाद जी कैबिनेट के अंदर मैंने कपड़ा वगैरह लगा के उसको क्लीन कर लिया था, और आप देख भी सकते हैं कितनी साफ़ और शाइनी है। जब चीज़ों को आप साफ़ करते रहे ना तो तभी वो नई रहती हैं। ऐसा नहीं है कि चीज़ों को आप साफ़ ना करें और जैसे वो नहीं हो तो वैसे ही रहें, ऐसा हो नहीं सकता, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है। बस जैसे आपको टाइम मिले ना छोटे छोटे काम निकाल लिया करें और उनको साथ साथ करते रहा करें, ताकि आप खुद
भी बर्डनाइज ना हो और आपके काम भी जो है ना होते रहें। जब आप इस तरह छोटे छोटे काम अपनी रूटीन के साथ निकालते रहते हैं ना, तो यकीन माने आप बहुत ईजी हो जाते हैं और डेली रूटीन भी आपकी बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। जी विंटर्स के कपड़े जो हैं वो एक जगह पे मैंने लगा दिए थे, और ये जो थे ना ये कुछ समर्स के थे, तो इनको अब मैं एक किसी भी शॉपर के अंदर ना डाल के, तो इनको भी मैं जो वो नीचे वाली कैबिनेट थी उसमें मेरे पास स्पेस थी और वहाँ पे मैं इनको ना रख लूँगी। अगर मैं कोई भी बड़ा ऑर्गेनाइज़र ले लेती कोई भी, तो वो उसके लिए अभी मेरा फिर टाइम वेस्ट होता। तो मैंने कहा ये मेरा टाइम जो है ना, मुझे अभी छुट्टियाँ हैं बच्चों को, तो यूटिलाइज़ हो जाएगा। तो बाद में ऐसा करूँगी मैं कि कोई ऑर्गेनाइज़र अगर मुझे मिला और रीज़नेबल मिला, क्योंकि आपको पता है महंगाई भी बहुत शदीद हो चुकी है, तो अगर मुझे ऐसा कोई अफोर्डेबल मिला तो फिर उस ऑर्गेनाइज़र में डाल के मैं कैबिनेट में किसी तरह भी इसको स्टोर कर सकती हूँ। फ़िलहाल जो स्पेस थी उसको यूज़ करते हुए मैं इस तरह से ईज़िली रख सकती थी। अब इसको मैं टाई करूँगी और आराम से कैबिनेट में लगा। अच्छा, फिर हम होम मेकर का एक होता है कि भाई अगर एक काम शुरू किया ना तो वो सारा ही कंप्लीट करके रखे। तो फिर यहाँ पे मैं शूज़ों वाली साइड पे आई थी, तो शूज़ों का भी ना काफ़ी बस जो बॉक्सेस थे वो इस तरह से इखरे बिखरे पड़े हुए थे, तो बस कुछ बॉक्सेस एम्प्टी थे, तो फिर उनको भी ना मैंने अकॉर्डिंग टू लाइक वेदर सैंडल्स एक तरफ कर दी थी, और शूज़ जो डेली रूटीन में अगर पहनने वाले शूज़ होते हैं किसी भी शादी या किसी भी एरिया में, तो फिर मतलब वो वाले ना मैंने इस तरह से रख लिए थे। तो हर चीज़ अगर जो आपके बड़े होते हैं ना उनके रूम में प्रॉपर पड़ी हो ना, तो उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है। और सही बताऊँ तो हम इंसान जो है ना, हम फरिश्ता नहीं है, हम भी दूसरों के एक जो इखलाक है ना वो बहुत बड़ी चीज़ है। वो आपसे आपका दिल जीत लेता है, और आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपका नहीं भी करने का दिल कर रहा होता और आप वो करते। तो ससुराल वालों का इखलाक भी जो है ना वो बहुत मैटर करता है। और कौन सी बहू होती है जिसको दिल नहीं करता चीज़ें करने का, बस बहू को बेटी मान कर तो देखें। बट यहाँ पे जो है सही बताऊँ तो मेरे जो फादर इन लॉ हैं वो देख सकते हैं आप उनकी चीज़ें, और वो बड़ी ही केयरिंग है माशाल्लाह से। अल्लाह ताला उनको नज़र बद से बचाए और उन्हें लंबी सेहत भरी ज़िंदगी दे और हमारे सरों पर उनका साया कायम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अभी तक आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं और व्लॉग में थोड़ी सी भी कोई बात अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। और अपने प्यारों के साथ इसे शेयर भी किया करें। कमेंट सेक्शन में अपनी भी राय का इजहार दिया करें। कोई आइडिया है, कोई चीज़ आप शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें। देन कमिंग टुवर्ड्स दैट जो है ना ड्रॉर्स, उनके अंदर उनकी मेडिसिन वगैरह डेली रूटीन की पड़ी हुई हैं, और कोई भी लाइक सीड्स या इस तरह की कोई भी चीज़ वो खाते हैं ना, तो वो भी मैंने रखी हुई थी। तो जाहिर सी बात है इतना टाइम नहीं होता डेली वो जैसे मेडिसिन खाएंगे, और कुछ बॉक्सेस होते हैं, कुछ एम्प्टी हो जाते हैं, कुछ नई मेडिसिन आती हैं। सब कुछ करते करते मैंने कहा चले इसको भी जल्दी से क्लियर कर देते हैं। और ये भी बिल्कुल साफ़ है, सिर्फ इसमें मुझे हल्का सा एक जो है ना डस्ट के लिए वो जैसे कुछ सीड्स गिरे हुए थे, तो बस वो मैंने उठा लिए थे। सम टाइम कोई मेडिसिन भी गिर जाती है तो वो भी बस मैंने उठा के ना, तो मैंने सारी मेडिसिन निकाल ली थी, और इनको भी मैं अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख दूंगी। अच्छा, हम सब लोगों के घरों में जो प्लास्टिक के कंटेनर्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा आते हैं, तो मैं हमेशा चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए ना उन कंटेनर्स का इस्तेमाल करती हूँ। और एक कंटेनर मैंने यहाँ पे भी रखा हुआ है जिसके अंदर मैं ना अपने फादर इन लॉ की सारी मेडिसिन डाल देती हूँ जो डेली रूटीन की होती है। जो एक्स्ट्रा होती है ना उनको मैं किसी और तरह से ऑर्गेनाइज करके रखती हूँ। और ये छोटी छोटी बेसिक चीज़ें जो है ना ये आप लोगों की माइंड में तभी आती हैं जब आप अपने घर में ना तमाम चीज़ों को टाइमली होते हुए बचपन में देखते रहते हैं, तो उन्हीं चीज़ों से आप ये चीज़ें भी सीख जाते हैं। और मैंने भी इसी तरह अपने बड़ों से सीखा है, अपनी मामा से, अपनी बहनों से, और अपने लाइक हर चीज़ को ना घर में अच्छे तरीके से करना, अपने फादर की हर चीज़ को टाइमली करना। तो इसी तरह से इंसान ये चीज़ सीखता है। यहाँ पे जी एक जिपलॉक बैग मैंने लिया, और जो एक्स्ट्रा मेडिसिन होती है ना जैसे पैराडॉल या कोई भी नॉर्मल मेडिसिन जो हम समटाइम्स खाते हैं, नॉट एवरी डे, तो वो उनको ना मैं एक जिपलॉक बैग में डाल के रख देती हूँ। इससे ये होता है कि जब हमें भी ज़रूरत होती है तो मैं यहाँ से आके ईजिली ले लेती हूँ और बड़ा ये ईजी हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे उनके जितने भी क्लासेस के केस थे ना वो भी सारे मैंने यहाँ पे रख दिए थे। और ये देखें जी, कबर्ड मेरी कम्प्लीटली ऑर्गेनाइज थी, उनके जितने भी कपड़े हैं वो यहाँ हैंग किए हुए थे। ज़ारबन और सॉक्स मैंने अलग नीचे एक बॉक्स में डाल के रख दिए हैं। और ये उनकी जितनी भी थी ना चीज़ें सेट थी, लेकिन उस तरह से सेट नहीं थी, तो इनको भी मैंने सामने यूँ करके रख दिया। और ये देख सकते हैं यहाँ भी कंटेनर यूज़ किया। ये देखें जी, इतने ज़बरदस्त तरीके से ईच एंड एवरीथिंग जो है ना वो नीट लग रही है। अगर फॉर एग्जांपल अभी कोई आ जाए और वो इन कैबिनेट्स को भी खोल के ना, इन वार्डरोब को खोल के देख ले, तो उनको पता चल जाएगा कि भाई जो औरत का सलीका है ना वो इन तमाम छोटी छोटी चीज़ों से दिखता है। औरत का सलीका हरगिज़ इस चीज़ से नहीं दिखता कि वो कितनी मॉड स्क्वाड है, कितनी अच्छी लग रही है। औरत का सलीका उसके घर का, जिस तरह से उसने उसको मैनेज किया होता है, जिस तरह से उसने उसको ऑर्गेनाइज़ किया होता है, वो किस तरह से अपनी रूटीन को मैनेज कर रही होती है, और उसके बात करने से, उसके इखलाक से, उसका जो है ना सलीका और हर चीज़, उसकी तरबियत, हर चीज़ नज़र आ जाती है। बस जी, फिर यहाँ पे फिर मैंने झाड़ू लगा लिया था, और झाड़ू लगाने के बाद जो मेरा रूम है ना वो कम्प्लीटली माशाल्लाह से
साफ़ सुथरा और ज़बरदस्त सा हो जाएगा और हर चीज़ ज़बरदस्त अपनी जगह पे आ जाएगी। उसके बाद कुछ उन्होंने वार्मर्स मंगवाए थे जो जो ना छोटा था थोड़ा, तो वो मुझे मिल गया था। तो मैंने सोचा कि हर इंसान के साथ-साथ ना हमें जानवरों का भी एहसास करना चाहिए और ये मैं अपनी मामा से सीखती हूँ। मेरी मामा हर किसी का बहुत ख़्याल रखती है, वो कभी किसी का बिहेवियर नहीं देखती कि कैसा है। उन्होंने अगर किसी के लिए कोई चीज़ करनी है ना तो वो दिल से करती हैं। तो बस यहाँ पे जी मुझे वार्मर मिल गया था और इसको मैंने यहाँ से काट लिया था और अब मैं जी जा रही थी छत पे और मैंने अपने बेटे को उठाया और हम ना बकरे को सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये उनको पहना देते। तो यहाँ पे जी फिर हम आए थे और मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि आप इसको पहनाएं। अच्छा मुझे ना ये जानवरों से ना पता नहीं डर लगता है क्या है, लेकिन मैं इतना ज़्यादा ना इनको मुझे बस डर लगता है। कभी-कभी मैं कपड़े भी ऊपर डालने आती हूँ ना तो मुझे यूँ लग रहा होता है कि भई ये मेरे साथ-साथ यूँ चिपके, तो बस अजीब उलझन हो रही होती है। आई डोंट नो व्हाई बट मैं ऐसी ही हूँ। तो ख़ैर फिर उन्होंने इसको पहना दिया था और यहाँ पे जी ना अब वो मुझे भी थोड़ा-सा रिलैक्स हो गई थी कि यार चलें वो अब कवर हो गया है। अब वो आराम से थोड़ा-सा रिलैक्स है क्योंकि सर्दी बहुत शदीद हो गई है, बहुत ही ज़्यादा। और ये आप लोग देख सकते हैं वेदर काफ़ी क्लाउडी है। अच्छा फिर मैं नीचे आ गई थी और आज आपके साथ शेयर करती हूँ जी ज़बरदस्त सा कहवा। डेली रात को सोने से पहले ये कहवा लें। एक आपने दालचीनी की स्टिक लेनी है, इलायची लेनी है ग्रीन वाली, ठीक है? उसके अलावा आपने शक्कर डाल के इसको थोड़ी देर बॉयल होने देना है। बहुत सिंपल कहवा है ये, ठीक है? इसको जब बॉयल आ जाएगा उसके बाद आपने इसमें थोड़ी-सी जिसको काली पत्ती कहते हैं ना वो आपने डालनी है, ठीक है? और इसको फिर हल्का सा एक बॉयल आने देना है उसके बाद। और जब एक बॉयल आ जाएगा तो आपने इसको स्ट्रेन आउट कर लेना है और तब आपने पीना है। आप बच्चों को अगर खांसी और बुखार या ज़ुकाम वगैरह है तो आप डेली रूटीन में उनको ये कहवा सोने से पहले दें और आप देखिएगा कि किसी दवाई की भी उन्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि दवाइयाँ उस तरह से इतनी अच्छी भी नहीं होती। यही था मेरा आज का व्लॉग थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।